लड़कियां इसके अंदर पका रही हैं बैठ के लाइट। अच्छा अल्लाह, इसके अंदर तो कीड़े हैं इतने बड़े बड़े, सांप है कोई, सांप है कोई, पका रही हैं इसके अंदर। तो आप भी ऐसे पका सकते हैं, खुद से पकाएं, कुकिंग करें, बैठे रहें, रेसिपी आपको दे दें तो मज़ा आ गया अंदर जाकर।